اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی، رب یسر ولا تعسر وتمم بالخیر، آمین یا رب العالمین۔ تفتحوا، ثلاثی مجرد ابواب ہم نے پڑھے ہوئے ہیں، چھ ابواب ہیں جی۔ کون کون سے ابواب ہیں؟ ان بابوں کے نام آپ کے علم میں ہونے چاہیے۔ باب فا، فا سنتے ہی فتح یفتحو، باب ضاد ضربا یضربو، باب نون نصرا ینصرو، باب سین سمیا یسمعو، باب ہا حسبا یحسبو، اور باب کاف کرما یکرمو۔ چھ ابواب ہیں ثلاثی مجرد کے، اور میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ انہیں ابواب کیوں کہا جاتا ہے۔ یہ اصل میں ماضی اور مضارع کے کمبینیشنز ہوتے ہیں کہ کسی بھی مادے کو آپ نے ماضی کی کس ڈائی سے استعمال کرنا ہے اور مضارع کی کس ڈائی سے استعمال کرنا ہے۔ اگر ہم ڈائز کو سامنے رکھیں تو ماضی کی تین ڈائز ہمارے سامنے آئی تھیں، فعلا فاعلا اور فاعولا۔ اسی طرح مضارع کی بھی تین ڈائز آئی تھیں، یفعلوا یفعلوا اور یفعلوا۔ اس کے بعد ہم نے جب فعل مجھول پڑھا تو فعل مجھول کی بھی دو ڈائز ہمارے سامنے آئیں، ایک ماضی مجھول کی ڈائی اور ایک مضارع مجھول کی ڈائی۔ تو ماضی مجھول کی جو ڈائی ہمارے سامنے آئی تھی وہ تھی جی فعلا فعلا۔ اب یہ دیکھیں وہ فعلا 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 سے مختلف ہے، ٹھیک ہے نا۔ اور مضارع مجھول کی ڈائی بنی تھی یفعلوا، اب یہ مختلف ہے یفعلوا یفعلوا اور یفعلوا سے۔ یعنی تو آپ دیکھیں علامت مضارع ہی پیش والی آ رہی ہے، صحیح ہے نا۔ تو اب ذرا تھوڑا سا غور کریں، یہ یفعلوا تفتحوا سے ملتا جلتا ہے کہ نہیں ہے؟ یعنی اگر میں یفعلوا کی جگہ پر تفعلوا کر دوں تو وہی لفظ بن جائے گا۔ تو گویا پیسیو وائس کی ڈائی ہے۔ فاتحہ مادہ، میں سارے الفاظ اس کے سامنے اس سے جو بنتے ہیں وہ آپ کے سامنے لکھتا ہوں جی۔ فا تا اور ہا، یہ ہمارا مادہ ہے جی۔ کھولنا کے لیے استعمال ہوتا ہے، باب فا سے استعمال ہوتا ہے۔ یعنی میں آپ کے سامنے ساری پریکٹس کروں گا کہ کیسے آپ نے کسی مادے کو ماضی مضارع باب کے حوالے سے اس میں کنورٹ کرنا ہے، اس کا مجھول کیسے بنانا ہے، ماضی مجھول کیسے بنانا ہے، مضارع مجھول کیسے بنانا ہے، یہ ساری چیزیں آپ کے علم میں ہونی چاہیے۔ فاتحہ مادہ کھولنے کے لیے استعمال ہوتا ہے، باب فا سے استعمال ہوتا ہے۔ فا مینس فتح یفتحو، تو ماضی کیا بن گیا جی؟ فتح یفتحو، فتح یفتحو۔ اب ساتھ ساتھ ترجمہ بھی کریں، فتح کا کیا معنی ہوں گے؟ اس نے کھولا، اور یفتحو وہ کھولتا ہے یا کھولے گا۔ اچھا فتح اسے میں مجھول بنانا چاہتا ہوں، تو مجھول بنانے کا میں نے آپ کو یونیورسل رول بتایا ہوا ہے کہ آخری حرف کو آپ نے چھیڑنا نہیں ہے، آخری کو چھیڑا نہیں، پچھلے کو چھوڑا نہیں، اسے زیر دی، اور پیچھے جتنے بھی حرکت والے حروف ہیں ان کی حرکتوں کو پیش حرکت سے بدل دیا، تو یہ بن گیا فتحہ۔ تو فتحہ کے کیا معنی ہوں گے؟ فتح اس نے کھولا، فتحہ اس کو کھولا گیا۔ فتح اس نے کھولا، فتحہ اس کو کھولا گیا۔ یفتحو فعل مضارع ہے، اس سے ہم مجھول بنانا چاہتے ہیں، تو اس میں جو فارمولا تھا یونیورسل وہ یہ تھا کہ آخری کو چھیڑنا نہیں ہے، پچھلے کو چھوڑنا نہیں، اس میں زبر لگانی ہے، لگی ہوئی تھی لیکن مٹا کے لگائی آپ نے تاکہ پتہ چلے کہ رول اپلائی ہوا ہے۔ اور تیسرا سٹیپ علامت مضارع اس کو پیش سے بدل دینا ہے۔ تو یہ بن گیا جی آپ کا یفتحو، تو فتحہ یفتحو۔ یفتحو وہ کھولتا ہے یا کھولے گا، اور یفتحو اسے کھولا جاتا ہے یا اسے کھولا جائے گا۔ یفتحو مذکر کے لیے، اور تفتحو کس کے لیے ہوگا؟ مونس کے لیے۔ یعنی یفتحو اس مذکر کو کھولا جاتا ہے یا کھولا جائے گا، اور تفتحو اس مونس کو کھولا جاتا ہے یا کھولا جائے گا۔ اب ہم دیکھتے ہیں جی، ہمیں حدیث میں پہلا لفظ ملا جی تفتحو، تو ہم نے پہچان لیا اچھا یہ فعل مجھول ہے، اور چوتھا سیکھا ہے، ایک دو تین چار، چوتھا سیکھا ہے۔
तो गोया कोई मोनस चीज है जिसके खोले जाने की बात की जा रही होगी। तो आगे मैं अल्फाज बोलता हूँ तो आपने पहचानना है कि वो मोनस चीज क्या है। अफसर ने फरमाया कि तुफ्ताहु अबवाबुल जन्नती, जी अबवाबुल जन्नती कौन सा मुरकब है? मुरकब इजाफी, माशाल्लाह। मुरकब इजाफी में कौन कौन से ऐसा होते हैं? मुजाफ और मुजाफिल है। मुजाफ कौन है? अबवाब। और मुजाफिल है अलजन्ना। अच्छा अब मुझे बताएं कि अबवाबुल जन्नती तुफ्ताहू के लिए क्या बन रहा है जुमले में? खबर मुफ्तदा के बाद होती है और जुमले इसमें में आती है, नाए फाइल। देखिए जब भी फेल आता है ना, तो फेल जब भी आएगा अगर वो फेल मारूफ है तो उसके बाद फाइल आएगा रफा में, और अगर फेल मजहूल है तो उसके बाद नाए फाइल आएगा। ठीक है, तो ये आपने मजहूल बना लिया, तो मजहूल जैसे ही फेल आता है उसके बाद आप नाए फाइल ढूंढें। तो अबवाबुल जन्नत ये नाए फाइल है तुफ्ताहू के लिए। अच्छा तो अब मुझे बताएं अबवाब कोई मोनस है जिसके लिए तुफ्ताहू का फेल इस्तेमाल किया गया? गैर आकिल की जमा है, गैर आकिल की जमा के लिए, ठीक है ना, वो जो फेल इस्तेमाल होगा या जो जमीर इस्तेमाल होगी वो वाहिद मोनस इस्तेमाल होगी, लिहाजा चौथा सीगा लगा है, ठीक है ना। तो तुफ्ताहू अबवाबुल जन्नती क्या तर्जुमा करेंगे? जन्नत के दरवाजे खोले जाते हैं, जन्नत के दरवाजे खोले जाते हैं। ये कौन सा मुरक्कब है? यौमल इस नहीं, ये भी मुरक्कब है इजाफी है, माशाल्लाह। हमारे यहां जो दिन बोले जाते हैं यानी जुम्मे का दिन, अजरा थोड़ा सा गौर करें, जुम्मे का दिन ये एक मुरक्कब इजाफी तरकीब है ना, जुम्मे का दिन, तो इसकी अरबी क्या होगी? यौमुल जुमआती, यौमुल जुमआती। हफ्ते का दिन, क्योंकि कुरान में इस्तेमाल हुए हैं ये दोनों दिन, इसलिए मैं आपसे पूछ रहा हूं, यौमुस सब्ती हफ्ते का दिन। यौमुल इस्नैन कौन सा दिन है जी? पीर का दिन है ये, ठीक है, पीर का दिन है ये, पीर के दिन, सोमवार के दिन। वाह, और यौमल खमीसी, यौमुल खमीस जो है ये जुमेरात का दिन है। हाँ जी, ठीक है ना। अच्छा अब मैं बोल रहा हूं जी यौमुल खमीस या यौमुल जुमाती, और हदीस में लफ्ज आया है यौमल खमीस और यौमल इस्नैनी, तो ये यौम का लफ्ज नसब में क्यों आया? ठीक है, ये इंशाल्लाह ताला आज मैं आपको बताऊंगा, सही, ये आज मैं इंशाल्लाह ताला बताऊंगा आपको। और आज जो मैं टॉपिक इंशाल्लाह आपके साथ शेयर करूंगा वो ये होगा कि अरबी इबारत में इस्म हालत रफा में आपको लिखा हुआ नज़र आता है, नसब में लिखा हुआ नज़र आता है, जर में लिखा हुआ नज़र आता है। तो किसी भी इस्म के हालत रफा में होने की, नसब में होने की या जर में होने की क्या क्या वजूहात हो सकती हैं, तो आज हम इंशाल्लाह ताला एक फहरिस्त बनाएंगे जिसमें हम हालत रफा वाले अस्मा जो हैं, हालत रफा में आने वाले अस्मा, उनको इकट्ठा करेंगे अपने पूरे जो कुछ पढ़ा हुआ है उसके हवाले से, जो नसब में इस्तेमाल होते हैं उनको इकट्ठा करेंगे और जो जर में इस्तेमाल होते हैं उनको इकट्ठा करेंगे इंशाल्लाह। आज हम ये तीन कॉलम्स बनाएंगे जी इंशाल्लाह, ठीक है। तो इसमें अब आपको पता चल रहा होगा, देखें जो अस्मा इस्तेमाल हुए हैं ज़्यादातर किसी भी टेक्स्ट में किसी इबारत में आपको अस्मा की तादाद ज़्यादा नज़र आएगी। तो आप यहाँ पर भी देखें, अबवाब इसमें, अलजन्ना इसमें, तो अबवाबुल जन्नती एक दो इस्म, यौमल इस्नैनी ये भी इस्म, ये भी इस्म, वाव हर्फ, यौमल खमीसी ये भी इस्म, ये भी इस्म, तो दो चार छः अस्मा इस्तेमाल हुए। अब इन छः अस्मा में से एक रफा में, एक दो तीन जर में, एक दो नसब में, तो यही आज हमने इंशाल्लाह ताला इन्हें एक ऑर्डर में लाना है कि अरबी इबारत का कौन कौन सा इस्म हालत रफा में आ सकता है
और कौन कौन सा नसब में आ सकता है और कौन कौन सा जर में आ सकता है। तो पहले मैं ज़रा हदीस मुकम्मल कर दूँ आपके सामने कि आप सबने फरमाया कि तुफ्तहु अबवाबुल जन्नत यौमल इस्नैनी व यौमल खमीसी। माशाल्लाह बात समझ में आ गई है कि आपने फरमाया कि जन्नत के दरवाजे इन दो दिनों में खोले जाते हैं। कौन से दिन? पीर का दिन और जुमेरात का दिन। फिर आपने फरमाया फयुग्फरू, युग्फरू। अब जरा युग्फरू लफ्ज़ पे भी गौर करें। चार जायज़ आपने पढ़ी हैं फेल मुजारे की, यफअलू, यफइलू, यफउलू, युफअलू। उसमें से फिट करके देख लें किस पे आ रही है, युफअलू यानी मजहूल डाई। तो गफरा यग्फिरू के माना होते हैं बख्श देना, बख्श देना, बख्शना। यग्फिरू वो बख्शता है या बख्श देगा, युग्फरू उसको बख्श दिया जाता है या बख्श दिया जाएगा। फयुग्फरू पस बख्श दिया जाता है, ठीक है, बख्श दिया जाता है, लिकुल्ली अब्दिन हर बंदे के लिए, हर बंदे के लिए बख्श दिया जाता है। क्या बख्श दिया जाता है? मफूल ऐसी सूरतों में हिडन होता है, यानी उसके गुनाहों को बख्श दिया जाता है। हर बंदे के लिए उसके गुनाहों को, ये मफूल असल में आता था जिसको हिडन कर दिया गया, तो आसानी के लिए हम कहते हैं तो हर बंदे को बख्श दिया जाता है, ठीक है। तो यानी बंदे को बख्श दिया जाता है वो नहीं, वैसे में गुनाहों को बख्श दिया जाता है। तो गफरा यग्फिरू के बुनियादी माना होते हैं किसी चीज़ को ढांप देना, किसी चीज़ को कवर कर देना। तो गोया अल्लाह ताला जब गुनाहों को माफ़ करता है तो गोया वो पर्दा डाल देता है उसके ऊपर, ठीक। तो फयुग्फरू लिकुल्ली अब्दिन, तो हर बंदे को बख्श दिया जाता है। कैसा बंदा, ठीक है, ऐसा बंदा, आगे वो लंबी हदीस है, मैं उसको सिर्फ आपके सामने बयान कर दूं। ऐसा बंदा जिसने अल्लाह के साथ किसी भी चीज़ को शरीक ना किया हो, यानी जो शिर्क से बरी होता है ना, तो हर उस बंदे को जो शिर्क से बरी होता है उसे बख्श दिया जाता है। गोया वो जो कुरान मजीद की आयात इस मज़मून पे दलालत करती हैं कि अल्लाह ताला हर गुनाह को बख्श देता है सिवाय शिर्क के, इसलिए कि इन्ना शिर्का लज़ुल्म नज़ीम, शिर्क अल्लाह ताला को कतई पसंद नहीं है, ये अल्लाह ताला माफ़ नहीं करता। तो बड़ी एहतियात की ज़रूरत है। तो फयुग्फरू लिकुल्ली अब्दिन, तो हर बंदे को बख्श दिया जाता है। कौन सा बंदा? जिसने अल्लाह के साथ किसी भी चीज़ को शरीक नहीं किया हो, इल्ला सिवाय, लेकिन अगर कोई ऐसा शख्स है जिसने शरीक भी नहीं किया हो अल्लाह के साथ किसी को, अगर उसमें अगली बीमारी या बुराई पाई जा रही है तो उसकी भी बख्शिश नहीं होती। वो अगली बीमारी क्या है वो सुनने वाली है। इल्ला रजुलन, सिवाय उस शख्स के कानत बैना हु व बैना अखी ही शाह ना हो, ऐसा शख्स जिसके और उसके भाई के दरमियान नाराज़गी हो, अगरचे वो शिर्क ना भी करता हो, लेकिन अगर ये है तो इसे बख्शा नहीं जाता। फिर आप सबने आगे फरमाया फयुकालू, फिर कहा जाता है कि अनजिरू हाज़ैनी, इन दोनों को छोड़ दो, इन दोनों को छोड़ दो। तीन मरतबा ये जुमला कहा जाता है कि इन दोनों को छोड़ दो, इन दोनों को छोड़ दो, इन दोनों को छोड़ दो, हत्ता यस्तलहा, यहाँ तक ये दोनों सुलह कर लें आपस में। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो फरामीन है, बड़े खूबसूरत फरामीन, इनको याद रखने की तौफीक अता फरमाए, और कमी कोताही सब में है ज़ाहिर बात है, और उसकी इसलाह करने की तौफीक अता फरमाए। तो मैं इंशाल्लाह ताला अब वो कॉलम्स बनाता हूँ जी आपके सामने, बल्कि आप अपने कॉलम्स बना लीजिए, मैं कॉलम नहीं बनाऊँगा क्योंकि लाइनें मेरे से टेढ़ी लगती हैं हमेशा। तो कॉलम्स आप बना लीजिए, पहले कॉलम में आप तीन कॉलम्स बना लीजिए, सही है। पहले कॉलम में आप हेडिंग दीजिए मरफूआत की जी, मैं आता हूँ जी, मरफूआत हेडिंग देता हूँ और फिर उसके बाद
उसको कैसे आपने अपने कॉलम में लिखना है वो इंशाल्लाह ताला रखता हूँ जी। तीन कॉलम्स आपने बनाने हैं अपने पेज पे, और पहले कॉलम में आपने लिखना है जी मरफूआत, मरफूआत। मरफूआत जमा है मरफू की, मरफू किसे कहते हैं, वो इस्म जो हालत रफ़ा में हो। तो मरफूआत की एक लिस्ट तैयार होगी कि इस्म किस की सूरत में हालत रफ़ा में होता है, यानी कुरान मजीद पढ़ते हुए अरबी इबारत पढ़ते हुए फ़ौरन आपका जहन इस्म पर रुक जाना चाहिए कि ये रफ़ा में है। पहले तो आपने ये पहचाना कि रफ़ा में है, नसब में है, जर में है। अगर रफ़ा में है तो क्यों है, नसब में है तो क्यों है, जर में है तो क्यों है, ये आगे की बात है। जैसे अब आपने पढ़ना शुरू किया तो आपको अब वाबू इस पर फ़ौरन अरबी कम अज़ कम जानने वाले को जो पढ़ रहे हैं अरबी का स्टूडेंट है उसे रुक जाना चाहिए और वो जानने की कोशिश करे कि यहाँ बाबू क्यों आया है, अलजन्नती क्यों आया है, यौमा क्यों आया है, अलिसनैनी क्यों आया है, ठीक है, कुल्ली क्यों आया है, अबदिन क्यों आया है, ये सारी चीज़ें इंशाल्लाह ताला हम कोशिश करेंगे। तो पहले कॉलम में मरफूआत, दूसरे में आप मनसूबात लिखिए, मनसूबात, मनसूब की जमा, मनसूबात, ये मनसूब की जमा होगा। और तीसरे कॉलम में आप लिखेंगे जी मजरूरात, मजरूरात, मजरूर की जमा। तो हमने पहले पार्ट में जो कुछ पढ़ा है उसके हवाले से गुफ्तगू मैं आपके सामने रख रहा हूँ। इसमें सबसे कम जो कैटेगरीज है ना वो है मजरूरात की, और इसमें कोई भी इस्म दो सूरतों में मजरूर हो सकता है जी, सिर्फ सिर्फ दो सूरतें। पूरी अरबी में किसी भी इस्म के हालत जर में होने की सिर्फ दो सूरतें हैं, तो मजरूरात सिर्फ दो हैं। नंबर एक, नंबर एक देखें, ये आपका अलजन्ना मजरूर है ना, इसके मजरूर होने की क्या वजह, मुजाफिल है, ठीक। तो पहला मजरूर जो है वो मुजाफिल है। उसके बाद इन दोनों लाइंस में देखें, यहां भी मजरूर है लेकिन मुजाफिल होने की वजह से, यहां भी मजरूर है मुजाफिल होने की वजह से, यहां भी मजरूर है लेकिन यहां पर मुजाफिल होने की वजह से मजरूर नहीं है बल्कि हरफ जर की वजह से मजरूर है। तो दूसरी वजह हरफ जर का होना, सही। और इस कंस्ट्रक्शन में लिकुल्ली अबदिन, लिकुल्ली अबदिन में ये दोनों वजूहात इकट्ठी हो गई हैं, ऐसे ही है ना क्यों हकीम साहब, लिकुल्ली अबदिन में किसी भी इस्म के हालत जर में होने की दोनों वजूहात इकट्ठी हो गई हैं। कुल का लफ्ज मजरूर है हरफ जर लाम की वजह से, और अब्द का लफ्ज मजरूर है मुजाफिल होने की वजह से। तो मजरूरात वाला कॉलम आपका ख़त्म हो गया, उसके नीचे साइन करते हैं बेशक अपने, ओके हो गया जी, उस अब कोई मजरूर नहीं आएगा आगे। मरफूआत की तरफ आते हैं जी। अब जरा आए जी अपने कोर्स की तरफ। हमने इस्म को बाकायदा पढ़ना शुरू किया, उसकी जिन्स को पढ़ा, अदद को पढ़ा, मारफा नकरा पढ़ा, एराब पढ़ा। पहचाना सिर्फ के कोई इस्म रफा में कैसे होता है, नसब में कैसे होता है, जर में कैसे होता है, सिर्फ पहचाना था, ये नहीं पता किया था कि क्यों होता है। आज हम वो क्यों का जवाब ले रहे हैं। तो पहली मर्तबा कोई इस्म हालत रफा में आपने कब देखा था, मुब्तदा। जब हमने इस्म को जुमले में इस्तेमाल किया ना तो मुब्तदा हमने पढ़ा कि मुब्तदा रफा में होता है, सही है। तो पहली कैटेगरी मरफूआत में जो है वो है जी मुब्तदा, मुब्तदा मरफू होता है, सही। अब एक एक एग्जांपल आप बोल दें साथ, एग्जांपल आप बोल दें और लिखें, एग्जांपल आप लिखें, मैं सिर्फ कैटेगरीज लिखूंगा, एग्जांपल्स आपने लानी है, शाबाश जी हकीम साहब। बोल दें मुब्तदा की, मुब्तदा एज ए रफा मरफू, तो कोई एग्जाम्पल बोल दें, शाबाश। जैदुन सालेहुन, एग्जाम्पल लिख लें जी आगे, जैदुन सालेहुन, तो मुब्तदा रफा में, उसे मुब्तदा को सर्कल कर लेंगे, ये रफा में है मुब्तदा होने की वजह से। फिर साथ ही जो इन्होंने एग्जाम्पल बोली है जैदुन सालेहुन, तो साले का लफ्ज भी रफा में है, वो रफा में क्यों है, खबर होने की वजह से। तो इस्म के हालत रफा में होने की दूसरी वजह खबर होना, क्लियर हो गया। तो मुब्तदा और खबर ये दोनों रफा में होते हैं जी। उसके बाद रफा में इस्म कब पढ़ा हमने, फाइल, माशाल्लाह माशाल्लाह,
फाइल जो है ये हमेशा हालत रफा में होता है। एग्जाम्पल बोल दीजिए जी कोई। नसरा जईदुन, माशाल्लाह, नसरा जईदुन, जईद रफा में है तो फाइल है जी। उसके बाद नायब फाइल, एक्सीलेंट माशाल्लाह, नायब फाइल भी मरफू होता है जी। इसकी एग्जांपल नुसरा जईदुन, ताकि आपको पता चले जैद का लफ्ज चार जुमलों में इस्तेमाल हुआ है, कहीं वो मुब्तदा है, कहीं वो फाइल है, कहीं वो नायब फाइल है। और जैद को मैं खबर के तौर पे भी ला सकता हूं, जुमला जैद को मैं खबर के तौर पे लाऊं, ठीक है, हाजा जैदुन, हाजा जैदुन, हाजा मुब्तदा, जैदुन खबर। तो देखिए, एक जैद का लफ्ज है, चार जुमलों में रफा में नजर आ रहा है। मैं लिखता हूँ जी ताकि ज़रा आपको तसल्ली भी हो जाए। मैंने कहा जी जईदुन सालेहुन, हाजा जईदुन नसरा जईदुन नुसीरा जईदुन। जईद का लफ्ज चार जुमलों में चार मरतबा इस्तेमाल हुआ और चारों जगह पे वो हालत रफा में है, लेकिन चारों जगह पर उसके हालत रफा में होने की एक सूरत नहीं है, मुख्तलिफ सूरतें हैं। पहले जुमले में वो रफा में क्यों है? मुब्तदा होने की वजह से। दूसरे जुमले में वो रफा में क्यों है? खबर होने की वजह से। तीसरे जुमले में वो रफा में क्यों है? फाइल होने की वजह से। चौथे जुमले में वो रफा में क्यों है? नायब फाइल होने की वजह से है जईद का लफ्ज़ी। ठीक हो गया? क्वेश्चन, परेशानी? क्योंकि जो बेसिक टॉपिक्स थे ना, सारे पढ़ लिए आपने माशाल्लाह। अब सिर्फ हम पहचान भी कर लें कि जो पढ़ा है उसकी एप्लीकेशन तो देखें कि पहचान सकते हैं कि नहीं पहचान सकते। हाँ जी, और कोई रफा में होने की वजह इसम की? मोटी वजूहात ये चार ही हैं, मोटी वजूहात चार ही हैं। हाँ, आप इन डिटेल कुछ निकाल सकते हैं। मसलन जब हमने इन्ना दाखिल किया था ना, तो हमने कहा था कि इन्ना का इसम मंसूब होता है और इन्ना की खबर मरफू होती है। वो इस तरह कर लेंगे तो काफ़ी सारी बन जाएंगी वजूहात, उनको हम स्किप कर रहे हैं। यानी मेन वजूहात जो इस्म की है ना रफा में होने की, वो हम सामने रख रहे हैं। ठीक हो गया? तो जी, आपने पूछा कि ये अब्दिन का लफ्ज़ मुजाफ इलैह कैसे है। मैंने आपको बताया था कि कुल का लफ्ज़ जो है वो अरबी ज़ुबान में मुजाफ होकर आता है, बस कुल का लफ्ज़ मुजाफ होकर आता है। तो जब कुल का लफ्ज़ मुजाफ होकर आता है, तो उसके बाद वाला जो भी लफ्ज़ होगा मुजाफ इलैह होगा। आसान सा फार्मूला, ठीक है? वरना इसका अगर तर्जुमा आप करने लगे ना, तो तर्जुमा वो नहीं बनता जो मुरकब इज़ाफ़ी का बनता है। तो ये थे जी मरफूआत हमारे। अब आते हैं मंसूबात की तरफ। तो मजरूरात कितने थे? दो। मरफूआत चार। मंसूबात ये होंगे ज़्यादा, ठीक है, ये होंगे ज़्यादा, क्योंकि कुरान मजीद में आपको हर हालत नसब में इसमें बहुत दफ़ा नज़र आएगा, बहुत दफ़ा नज़र आएगा। तो देखें, मरफूआत और मजरूरात कुछ भी नहीं है। जितना सिलेबस मैं समझता हूँ कि अरबी का है, इससे कहीं कहीं ज़्यादा सिलेबस आप अपने तालीमी दौर में पढ़ चुके हैं। क्यों लिया कसम? यकीन माने। और वो तो अब तक जो लोग पढ़ रहे हैं, पढ़ाई से वाबस्त हैं, वो तो अभी तक पढ़े जा रहे हैं, पढ़े जा रहे हैं, पढ़े जा रहे हैं, ख़त्म नहीं हो रहा। लेकिन आप देखें, अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ये 40 दिनों में बहुत कुछ ख़त्म हो गया, सही है ना? कुछ चीज़ें रह गई हैं, इंशाल्लाह वो पार्ट टू में करेंगे जी। अब आते हैं जी मंसूबात की तरफ। ग्रामर पढ़ते हुए हमारा इस्म सबसे पहले हालत नसब में कब गया था जी? इन्ना की वजह से। जब हमने जुमला इसमें में ज़ोर पैदा किया था, तो इन्ना लगाया था, इन्ना की वजह से वो नसब में चला गया था। तो पहली वजह किसी इस्म के नसब में होने की, इस्म इन्ना। इस्म इन्ना मीन्स इन्ना का इस्म। और एग्जांपल आगे नोट करवा दें जी। जी हकीम साहब, इन अल्लाह गफूरुन, इन अल्लाह गफूरुन,
اللہ غفور جی. اسم کے حالت نصب میں جانے کی دوسری وجہ نہیں نہیں لائن آف جن سے پہلے جی مضاف نہیں نہیں مفعول تو بہت باقی پڑھا جا کے مفعول تو ہم نے جملہ فعلیہ میں پڑھا جا کے اس سے پہلے اسم کو ہم دو تین مرتبہ نصب میں اور لے جا چکے ہیں. حکیم صاحب وہ بھی آگے کی بات ہے. ماں کی خبر جملہ اسم ترتیب اگر آپ یاد رکھیں نا یقین ہے جملہ اسمیہ مین, جملہ اسمیہ میں تاکید, جملہ اسمیہ کو منفی بنانا. جملہ اسمیہ کو منفی کیسے بنایا تھا؟ ماں کی وجہ سے, اور ماں کی وجہ سے خبر حالت نصب میں چلی گئی تھی. ماں ہذا بشرن, ماں ہذا بشرن. قرآن کی ایگزامپل رکھیں, ایک ایک ایگزامپل آپ نے یاد رکھنی ہے بس. انہ کی آپ وہ ایگزامپل یاد رکھ لیں, ان اللہ علی کل شیء قدیر. قرآن کی ایک ایک ایگزامپل آپ کو یاد ہو جائے گی اور پورا رول آپ کو سمجھ میں آ جائے گا انشاءاللہ تعالی. تو دوسری وجہ اسم کے نصب میں ہونے کی, خبرو ماں, خبرو ماں. ماں کی خبر, اور آگے ایگزامپل لکھ لیں, ماں ہذا بشرن. سورہ یوسف کا آگے ریفرنس دے دیں, ماں ہذا بشرن. بشرن کو سرکل کریں کہ یہ ماں کی خبر ہے, اس وجہ سے نصب میں. ٹھیک ہو گیا جی, خبرو ماں. اب آئیں جی تیسری وجہ. نہیں نہیں مفعول کی بڑی جلدی ہے آپ کو, اس کا مطلب ہے آپ کو ہمارے ہمارا جو سلیبس ہے اس کی ترتیب بھول گئی ہے. میں ترتیب کے ساتھ دیکھیں آپ کو لے کے چل رہا ہوں. جملہ اس میں جب ہم نے بنایا تھا جی یونس صاحب, نہیں نہیں اس سے پہلے تھا, آپ بھی بھول گئے جی. نہیں ہے امین صاحب جی, ابھی یہاں سے ایک آواز آئی تھی, لائے نفی جنس کا اسم. جملہ اس میں کو منفی بنایا تھا, میں نے بتایا تھا ماں کے ساتھ ہم نے لگانا, اس کے ساتھ ہی میں نے بتایا تھا کہ عربی زبان میں ایک لا ایسا استعمال ہوتا ہے جس کے بعد اسم حالت نصب میں بغیر تنوین کے اور نکرہ استعمال ہوتا ہے جسے لا نفی جنس کہتے ہیں. لا ریب فی, ہاں لا الہ الا اللہ. ٹھیک ہے, تو اس کی یعنی لا نفی جنس کا اسم. تیسری وجہ لا نفی جنس کا اسم, اسم لا نفی جنس. اس کی ایگزامپل لا ریب فیہ آگے لکھ لیں. ایک ایک ایگزامپل آپ نے قرآن سے یاد رکھنی ہے. تین وجوہات ہو گئی جی. جی چوتھی, چوتھی اب مفعول کوئی نہیں بولے گا. چوتھی منادا مضاف. اس کی بھی قرآن کے ایگزامپل کوئی سامنے رکھے ہیں, کون سی رکھیں گے؟ ربنا, ماشاءاللہ ایکسلنٹ, بہت اچھی. ربنا یا بنی اسرائیل, ربنا یا اخت ہارون, یا نساء النبی. ٹھیک ہے نا, یا نساء النبی, اے نبی کی عورتوں. تو منادا مضاف منصوب ہوتا ہے جی. پانچویں وجہ, لیں جی جو پانچویں وجہ بتائے گا اس کو میری طرف سے ایک انعام ملے گا. پانچویں وجہ جو بتائے گا اسے خصوصی انعام جی انشاءاللہ تعالی, جو ہماری تقریب ہوگی اس میں انشاءاللہ تعالی. جلدی سے بس تین گننے ہیں میں نے جی, ایک دو تین. مفعول مفعول حالت نصب میں آتا ہے جی, مفعول نصب میں ہوگا. مفعول کسے کہتے ہیں؟ ایسا اسم جس پر فعل واقع ہو. مثلا خلق اللہ الانسان, اللہ نے انسان کو پیدا کیا. ضرب زید حامدا. ٹھیک, اچھا اب یہ مفعول جو ہے یہ ٹاپک تھوڑا سا ڈیٹیل طلب ہے, اس لیے کہ
ग्रामर में मफूल की पांच किस्में आती हैं जी, मफूल की पांच किस्में आती हैं जिन्हें मफाइले खमसा के नाम से पढ़ाया जाता है। तो आज हम जो टॉपिक अब पढ़ेंगे, ठीक है, वो मफाइले खमसा होगा कि मफूल की पांच किस्में। मफाइले खमसा, पांच मफूल। हमारी क्लास में एक मिसाल देता हूँ आपको मफाइले खमसा समझाने के लिए। हमारी क्लास में एक लड़का आता है, उसका नाम है उमर, ठीक है। हमारी क्लास में कितने उमर हैं जी? एक ही है ना, एक ही उमर है। तो जब भी मैं उमर कहता था, उमर ही बोलता था ना। मैंने उमर कहा और हकीम साहब बोले हो कभी? नहीं ना। तो जब मैंने उमर कहा, उमर ने जवाब दिया। सपोज करें कि कुछ अरसे बाद एक और स्टूडेंट क्लास में दाखिल हुआ, उसका नाम भी उमर था। तो अब जब भी मैंने पूछा उमर, तो दोनों मुतवज्जो हो गए। तो इसका हल क्या करना चाहिए हकीम साहब? कोई हाँ, कोई मतलब कोई ऐसा फर्क कर देना चाहिए नाम में जिससे पता चल जाए कि कौन सा उमर जो है वो रिक्वायर्ड है। मतलब मैं कुछ उमर सीनियर, उमर सीनियर, उमर जूनियर, ये कैद लगा दूं, उमर वन टू, सही, या उमर के वाले साहब का नाम बोल दूं, साथ पूरा नाम बोल दूं, तो ज़्यादा अच्छा कौन सा है? पूरा नाम बोल दिया जाए, पूरा नाम बोल दिया जाए। एक का आपका पूरा नाम उमर इशफाक, और दूसरे उमर का नाम था उमर अदनान, ठीक है। अब तो मैं उमर इशफाक कहूँगा तो ये बोलेगा। तो हुआ ये कि अभी तक जो हमने मफूल पढ़ा ना, वो एक ही था, लिहाजा हम उसे मफूल कहते रहे। जब भी मैंने मफूल कहा, उमर ही बोला, सही है ना। अब हमारे आ रहे हैं मफाइल खमसा, पांच, पांच मफूल आ रहे हैं, लिहाजा हमें अब हर मफूल का पूरा पूरा नाम लेना पड़ेगा, सही। तो मफाइल खमसा में पहला मफूल जो है, जिसे आप मफूल कहते रहे हैं ना, उसका पूरा नाम है जी मफूल बिही, मफूल बिही, ये इसका पूरा नाम है। मफूल बिही वो इस्म जिस पर फेल वाक्य हो, वो इस्म जिस पर फेल वाक्य हो। और एक एक एग्जांपल मैं आपके सामने रखता हूं। मसलन इसकी सिंपल सी एग्जांपल, ताकि आपको ये मफाइल खमसा सारे समझ में आ जाए। मसलन मैं कहता हूं जी ज़रबतु ज़ैदन, तो मैं आपसे पूछता हूं जी ज़रबतु, इसका जरा एनालिसिस करें, क्या एनालिसिस क्या होगा? ज़रबतु फेल और फाइल, और ज़ैदन, अब खाली मफूल नहीं कहना आपने, मफूल बिही, ज़ैदन मफूल बिही। यह एग्जाम्पल मैं आपको देता हूं इसकी, ज़रबतु हु, जी इसका एनालिसिस करें, ज़रबतु फेल फाइल और हु ज़मीर मफूल बिही, ज़रबतु हु। ज़रबतु ज़ैदन, मैंने ज़ैद को मारा, ओके। इसमें ज़ैद जो है वो मफूल बिही है, इसलिए कि ये वो इसमें जिसमें फेल वाक्य हुआ है। मैंने कहा जी मैंने ज़ैद को मारा, आपने कहा क्यों, क्यों मारा? तो मैंने जवाब दिया ज़रबतु हु तादीबन। तादीब के माना होते हैं अदब सिखाना, अदब सिखाना। तो ज़रबतु हु तादीबन का तर्जुमा आप क्या करेंगे? मैंने उसे अदब सिखाने के लिए मारा, के लिए मारा। तो यहां पर ज़रबतु हु में हु नसब में है मफूल बिही होने की वजह से, तादीबन भी नसब में है। और ये क्यों आया? फेल के वाके होने की वजह बताने के लिए। ऐसा हालत नसब में आने वाला इसम जो फेल के वाके होने की वजह बताए, उसको ग्रामेटिकली मफूल लहू कहते हैं, मफूल लहू। इसका एक और नाम भी है मफूल ली अजली ही, वो मुश्किल है जरा, लहू आसान है। मफूल लहू यानी ऐसा इस्म जो फेल के वाके होने की वजह बताने के लिए आए,
देखिए उर्दू में मैं कह रहा हूं, मैंने उसे अदब सिखाने के लिए मारा। अरब कहेगा जरबतुहु तादीबन, मा खरजतु मिनल बैती, क्या तर्जमा होगा? मैं घर से, मा खरजतु मिनल बैती, मैं घर से बाहर नहीं निकला। खौफन, खौफन डर की वजह से, एक लफ्ज ले आए खौफन, बात पूरी होगी। अब इसके बाद मैं पूरे पांच कराता हूँ, फिर कुरान की एग्जांपल्स लाऊंगा और फिर आपसे पूछूंगा ये कौन सा मफूल है, मफूल बिही है, मफूल लहू है, फुला है, फुला है, फुला है, ठीक। तो ऐसा इस्म जो फेल के वाक़े होने की वजह बयान करे उसे मफूल लहू कहा जाता है। मैंने कहा जी ज़रबतु ज़ैदन, आपने सुन लिया, फिर आपने पूछा कि क्यों मारा, मैंने कहा ज़रबतु हु तादीबन। अब आपने मज़ीद सवाल मुझसे किया किस वक्त मारा, किस वक्त मारा, तो मैं जवाब देता हूं लैलन, मैंने उसे रात के वक्त मारा। साथ ही आपने दूसरा सवाल कर दिया इसके साथ ही, किस जगह, किस जगह, तो मैंने कहा जी ज़रबतुहु लैलन अमाम अल मस्जिदी, अमामल मस्जिदी, मैं कोई एवं था जी, कहाँ मारा, मस्जिद के सामने। तो ज़रबतुहु लैलन अमामल मस्जिदी, अब लैलन नसब में आया, अमामल मस्जिदी अमामा नसब में आया, ये दो अल्फाज क्या बता रहे हैं, फेल के वाके होने का वक्त और जगह, ठीक है। इसको ग्रामर की इस्तिलाह में कहा जाता है मफूल फी, मफूल फी ही, मफूल फी वो मनसूब इस्म जो फेल के वाके होने का वक्त या जगह बताए, फेल किस वक्त वाके हुआ, किस जगह वाके हुआ। अब आपको पता चल रहा होगा यौम अल इसनैनी, यौमा की नसब पता चल रही है, क्यों खीम साहब, तुफ्ता हुआ बाबुल जन्नती, जन्नत के दरवाजे खोले जाते हैं कब, यौम अल इसनैनी व यौम अल खमीसी, ये वक्त बता रहे हैं पीर और जुमेरात के दिन। तो यौमा ये नसब में आया तो ये बता रहा है, वक्त बता रहा है उस फेल के वाके होने का वक्त। तो ज़रबतुहु लैलन अमाम अल मस्जिदी। अच्छा मफूल फी को ज़र्फ भी कहा जाता है, मफूल फी को ज़र्फ, और ज़र्फ दो तरह का होता है, सुना है ज़र्फ लफ्ज, ये दो तरह का होता है, कौन कौन सा जी, ज़र्फ़े मकां और ज़र्फ़े ज़मां, मकान जगह शो करता है और जमा वक्त शो करता है, बिल्कुल एडवर्ब्स ही हैं। इसके बाद चौथा मफूल मैं आपको बताने लगा हूं, लेकिन जो चौथा मफूल है वो कुरान मजीद में इस्तेमाल नहीं हुआ, सही, कुरान मजीद में इस्तेमाल नहीं हुआ, कुरान मजीद में इस्तेमाल नहीं हुआ, किसी ने एक आधी एग्जाम्पल निकाल दी है कि जी कुरान मजीद में ये उसकी एग्जाम्पल है, तो इसलिए आपने उस पर ज़्यादा ज़ोर भी नहीं देना, मैं सिर्फ गिनती पूरी करवा दूँगा, सही है, क्योंकि आपकी सुई वहीं अटकती है जिसका इस्तेमाल ज़्यादा नहीं होता। तो चौथी किस्म नहीं, पूरी मफाइल खमसा तो कर देना, वरना फिर हमें इसकी हेडिंग चेंज करनी पड़ेगी ना, वरना हमें कहना पड़ेगा मफाइल अरबा, अरबी बोलचाल में इस्तेमाल, हदीस में इस्तेमाल हुआ है, ठीक है। मैं एग्जांपल पहले लिखता हूं फिर उसका नाम लिखता हूं जी, एग्जांपल है, जरा थोड़ी सा एग्जांपल पे गौर करें, ज़रबतु का माना मैंने मारा, सही है, वाओ के माना और, अब हामिद साहब नसब में आ रहे हैं देख ले, ठीक है ना, तो
असल में ये जो चौथा मफूल है ना, पहली इसकी पहचान ये कर लें कि ये वाव के बाद आएगा। वाव के बाद आता है और हालत रसम में आता है। और ये वाव जो है ये किन माना में होती है? ये माआ के माना में होती है। माआ यानी इसको कहा जाएगा माआ हामिदिन, यानी मैंने उसे हामिद के साथ मारा, अकेले नहीं मारा। ठीक है, जरबतु व हामिदन, जरबतु व हामिदन। तो ये जो हामिदन है ना, नसब में है ना, तो अब देखें मैं वही कह रहा था, आप सारे परेशान बैठे हैं कि ये नसब में क्यों आ गया। असल में बेशक फाइल है लेकिन माइयत उसकी है, शरीके जुर्म है। असल फाइल आप हैं, ठीक है ना। तो इसे यानी वो कहते हैं ये ऐसी वाओ के बाद आता है। मैं इसको लिखाता हूं, पहले इसका नाम लिख लीजिए। इसका नाम है जी मफूल माहू, मफूल माहू। पहले मैंने ये जो आपका है ना टॉपिक, ये मैंने पार्ट टू के लिए रखा था कि पार्ट टू में इसे मैं ले जाऊंगा, लेकिन फिर मैंने कहा चले इसे यहीं पर कर लेते हैं। मफूल माहू, ऐसा मनसूब इस्म जो उस वाओ के बाद हो, जो उस वाओ के बाद हो जो माआ के माना में हो, जो माआ के माना में हो। इस वाओ को फिर वाओ माइया, ठीक, इस वाओ का अलग नाम है, उसमें अभी अपना जाइएगा। बहरहाल ये उस वाओ के बाद हो जो माँ के माना में हो। माँ, माँ मीन साथ, माँ साथ है ना। तो इस चार नंबर को लिख के काट दें बेशक, ठीक है, पढ़ भी लिया और ना भी पढ़ा। अब आखिरी आते हैं जी मफूल पांचवा, जो है एक अलग से मफूल होगा और कुरान में बहरहाल बहुत इस्तेमाल हुआ है, इसलिए इस पे आपने तवज्जो देनी है पूरी। ज़रबतुहु ज़रबन, ज़रबतुहु ज़रबन। जरा थोड़ा सा नोट करें, ये ज़रबन जो है ये उसी ज़राबा से निकला है, ऐसे ही है ना। यानी ज़राबा के माना, ग़राबा के माना उसने मारा, या ज़ुरिबू वो मारता है, मारेगा, और ज़र्ब इसके माना होते हैं मारना, टू हिट, ठीक है, या टू बीट। मैंने कहा जी ज़रबतुहु, मैंने उसे मारा, आपने कहा कि इन्होंने कहाँ मारा होगा, ऐसे ही कह दिया इन्होंने मारा, ये मार ही नहीं सकते। इन्होंने डांट दिया होगा ज़रा, तो उसे इन्होंने कह दिया कि मैंने उसे मारा। तो आपको मेरी बात से ना बात में यकीन नहीं आया, तो ज़रबतुहु के बाद मुझे अपनी बात में यकीन पैदा करने के लिए उसी फेल का मसदर, उसी फेल का मसदर हालत नसब में लाना पड़ा। मैंने कहा ज़रबतुहु ज़रबन, और मैंने उसे वाकई मारा, मैंने उसे वाकई मारा, मैंने उसे मारा जैसे मारा जाता है, ठीक है, मैंने उसे मारा, मारना लफ्ज़ इधर होगा, मैंने उसे मारा मारना, लेकिन इसका मतलब क्या होगा, इससे मुराद क्या होगी कि मैंने उसे वाकई मारा। इस मफूल को, अब ये ज़रबन भी नसब में आया ना, तो इसका नाम लिखवा देता हूँ, फिर इसके बारे में एक लाइन लिखवा देता हूँ, इसे पूरा कर लीजिएगा। इस मफूल को कहा जाता है जी मफूल मुतलक, एब्सोल्यूट मफूल, जो कि ना मफूल भी होता है, ना लहू होता है, ना फी होता है, ना माहू होता है, इसलिए इसका नाम मफूल मुतलक रख दिया गया। यानी ऐसा मनसूब मसदर, ये मसदर ही होगा ध्यान में रखिएगा, उसी फेल का नॉर्मली मसदर होता है, ऐसा मनसूब मसदर जो फेल की ताकीद के लिए, फेल की तादाद बताने के लिए कि फेल कितनी मरतबा वाक़ हुआ, या फेल की नौयत और कैफियत बताने के लिए इस्तेमाल हुआ हो, मफूल मुतलक कहलाता है। और कुरान मजीद में ज़्यादा ये ताकीद के लिए इस्तेमाल हुआ है, ताकीद के लिए ही इस्तेमाल हुआ है ज़्यादा, ठीक है। अब मैं इसके एग्जांपल जो है वो आपको दूंगा कुरान से इंशाल्लाह ताला। तो ज़रा तेज़ी से इन पाँचों मफाइल खमसा, पाँचों नहीं कहना चाहिए, यानी मफाइल खमसा को समझ लें। मफाइल खमसा का मतलब क्या है? पाँच मफूल। नंबर एक मफूल भी ही, मफूल लहू, मफूल फ़ी, मफूल माहू, मफूल मुतलक। माहू को निकाल दें, अब जब एग्जांपल हम करेंगे कुरान से उसमें माहू की एग्जांपल नहीं होगी। मफूल भी ही वही आपका जाना पहचाना मफूल, खलकल्लाहुल अर्दा,
خلق اللہ الارض خلق اللہ السماوات والارض, ٹھیک ہو گیا. انا خلقنا الانسان الانسان, ایسا اسم جو جس پر فعل واقع مفعول بھی کہلاتا ہے, مفعول لہو وجہ بتانے کے لیے اور مفعول فی وقت یا جگہ بتانے کے لیے اور مفعول مطلق تاکید کے لیے. بس سمپل دیکھیں اینڈ رزلٹ یہی نکلتا ہے. شروع میں آپ کو مشکل لگتا ہے اور اینڈ پہ صرف تین باتیں اینڈ پہ آتی ہیں جی, جس پہ فعل واقع اور مفعول بھی, جو وجہ بتانے کے لیے آئے مفعول لہو اور جگہ یا وقت بتایا مفعول فی اور تاکید کے لیے آئے تو مفعول مطلق. اب میں آپ کے سامنے قرآن مجید کچھ ایگزامپلس بولتا ہوں, آپ بتائیں کون سا مفعول ہے جی. اللہ تعالیٰ نے فرمایا لا تقتلوا اولادکم. اب یہ جو آیت کا میں نے حصہ لکھا ہے لا تقتلوا اولادکم خشیت املاک, اس میں ذرا جو بھی الفاظ استعمال ہوئے ہیں ذرا پہلے اسماء کی بات کر لیں کیونکہ ہم اسماء کے حوالے سے بات کر رہے ہیں. تو کون کون سے اسماء استعمال ہوئے ہیں جی حکیم صاحب؟ اولادکم ایک مرکب اضافی کی صورت میں یعنی دو اسماء آ گئے, اور خشیت املاک یہ بھی مرکب اضافی, تو چار اسماء استعمال ہوئے ہیں. ان چاروں اسماء کی اعرابی حالتیں ذرا پہچانے, اولادا نصب میں, کم جر میں, خشیتا نصب میں, املاک جر میں, ماشاءاللہ. اچھا اب مجھے بتائیں کہ یہ جو جر میں ہے اس کی جر میں ہونے کی کیا وجہ ہے؟ مضافل ہے, دونوں جگہ مضافل ہے, کلیئر ہو گیا. اب دو نصب آ گئے, اب ان دو نصب کو پہچاننا ہے کیونکہ ہمارا ٹاپک منصوبات چل رہا ہے. جی حکیم صاحب پہچانے اولادا کی نصب کیوں ہے؟ مفعول بھی ہے. لا تقتلوا اولادکم, اپنی اولادوں کو قتل مت کرو, اپنی اولادوں کو قتل مت کرو. خشیت املاکن, ترجمہ مفلسی کے ڈر سے. تو کیا بتا رہے ہیں یہ خشیہ؟ وجہ بتا رہے ہیں, لہذا کون سا مفعول ہوا؟ مفعول لہو. لا تقتلوا اولادکم خشیت املاک, نحنو نرزقہم, ہم انہیں رزق دیں گے, وایاکم, اور تمہیں بھی تو دیتے ہیں, ہم دیں گے انہیں رزق. ٹھیک, تو یہ خشیتا کی نصب مفعول لہو ہونے کی وجہ سے ہے. اسی طرح سورۃ البقرہ میں شروع میں آپ کو ایگزامپل مل جائے گی مفعول لہو کی. ایک ایگزامپل میں دے دوں گا, ایک پہچان کرواؤں گا, ایک دو دوں گا. تو یجعلون اصابعہم فی آذانہم حذر الموت, حذر الموت, موت کے ڈر کی وجہ سے اپنے کانوں میں انگلیاں ڈال لیتے ہیں, تو حذر الموت وہ آ گیا مفعول لہو. اچھا جی دوسری ایگزامپل, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بکر کو دعا سکھائی تھی. حضرت بکر نے پوچھا کہ اللہ کے رسول میں نماز میں کون سی دعا پڑھا کروں, تو آپ نے دعا جو حضرت بکر کو تجویز کی وہ تھی جی ظلمت نفسی ظلمن کثیرن. اس میں استعمال ہونے والے حالت نصب والے اسماء کو ذرا دیکھیں کون کون سے ہوئے نصب میں, ظلمن کثیرن, بس نفسی بھی نصب میں ہے. ظلمت میں نے ظلم کیا, نفسی اپنی جان پر, کیونکہ یا کی ڈیمانڈ کیا ہوتی ہے زیر آنا نا, تو اصل میں یہ نفسہ تھا, یا کی وجہ سے نفسی ہو گیا, تو یہ مفعول بھی ہو گیا ظلمن, مفعول مطلق, ماشاءاللہ. یعنی اب ذرا تھوڑا سا اس کو محسوس کریں کہ ربی انی ظلمت نفسی ظلمن, یا اللہ میں نے واقعی اپنی جان پہ ظلم کیا, واقعی ظلم کیا, یہ کوئی ڈرامے بازی نہیں ہے, یعنی واقعی وہ احساس نہیں ہوتا جو ظلمت نفسی ظلمن, اور پھر اس ظلمن اس مفعول مطلق کیا کہ صفت بھی لائے گی کثیرن, بہت زیادہ ظلم کیا, ربی انی ظلمت نفسی ظلمن, کہ اللہ میں نے اپنی جان پر واقعی بہت ظلم کیا. اب یہ جب تک احساس نہیں ہوگا آپ کو آگے مانگیں گے کیا؟ ہم تو دعائیں پڑھتے ہیں سیدھی سی بات ہے, دعائیں مانگتے نہیں ہیں. عربی اگر سمجھ میں آ جائے نا تو پھر دعائیں مانگنے کا بھی آپ کو لطف آئے گا. اب تو ہم صرف دعائیں پڑھتے ہیں, امام صاحب دعا پڑھتے ہیں, ہم آمین آمین بولتے رہتے ہیں, پتہ کچھ نہیں ہوتا کیا مانگا کیا ہوا فارغ. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے فرمایا اذکر اللہ ذکرن, اذکر اللہ ذکرن, اللہ کو یاد کرو جیسے یاد کرنے کا حق ہے.
सही है। इसकी एग्जांपल अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया कि कल्लम अल्लाहु मूसा, अल्लाह ने मूसा से कलाम किया, तकलीमन कलाम करना, अल्लाह ने मूसा से कलाम किया जैसे कलाम किया जाता है। क्योंकि एक वो शक पैदा हुआ ना कि अल्लाह तो अल्लाह है, अल्लाह बंदों से कलाम तो नहीं करता, अल्लाह ने तो किसी से कलाम नहीं किया ज़मीन पे, ये हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की एक आप कह लें कि शान है इस हवाले से। तो वो जो एक जहन में वहम पैदा हुआ कि अल्लाह ने फरिश्ते के ज़रिए कलाम किया होगा, उसको ऐसे कह दिया, उसके लिए अल्लाह ताला ने तकलीम का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, कल्लम अल्लाहु मूसा तकलीमन, अल्लाह ने मूसा से वाकई कलाम किया, अल्लाह ने मूसा से ऐसे कलाम किया जैसे कलाम किया जाता है, जैसे बातें की जाती हैं। तभी तो फिर वो इलाका साहब ख्वाहिश पैदा हुई थी ना, बातें होती हैं फिर ख्वाहिश पैदा होती है आगे देखने की कि रब्बी अरिनी अंजुर इलैक, ए रब मुझे अपना आप दिखा दे। तो अल्लाह ताला ने क्या फरमाया था कि लन तरानी, तो मुझे मूसा हरगिज़ नहीं देख सकता। और इसकी एग्जांपल्स तो सिंपल सी हैं, हज़रत नूह अलैहि सलाम ने रब से शिकायत की, रब्बी इन्नी दाउतु कौमी लैलन व नहारन, ऐ मेरे रब मैंने अपनी कौम को दावत दी दिन के वक्त भी और रात के वक्त भी। और इसकी बेहतरीन एग्जांपल जी ये है कि यौमल इस्नैनी, तो हालत नसब में इस्म जब आएगा तो उसकी बहुत सारी वजूहात हो सकती हैं। मनसूबात में हमने कितनी पढ़ ली जी, पाँच, पांच पढ़ ली, और पांचवीं को मजीद पांच में तकसीम किया तो गोया कुल कितनी होगी, नौ जी। तो अलग अलग करके भी आप इसे लिख सकते हैं और इस तरह भी लिख सकते हैं। इसके अलावा भी कुरान मजीद में आपको इस्म हालत नसब में नज़र आएगा, वो मजीद कोई तीन से चार वजूहात हैं जी, वो इंशाल्लाह ताला हम कल पढ़ेंगे। तो मनसूबात का टॉपिक हमारा जारी है। तो मुख्तसरन वही जो समरी करने का तरीका होता है कि आज हमने एक घंटे में पढ़ा क्या है जी, तो ज़रा टाइम काउंट कीजिएगा जी, हमने आज मरफूआत मनसूबात मजरूरात पढ़ा, ठीक है, कि कोई इस्म रफा में क्यों होता है, नसब में क्यों होता है, जर में क्यों होता है। मजरूरात दो वजूहात की बिना पर होता है, मुजाफिल है और हरफ जर की वजह से। मरफूआत चार वजह से होता है, मुब्तदा खबर फ़ाइल और नायब फ़ाइल। और मनसूबात की मुख्तलिफ वजूहात हैं, इस्म इन्ना खबरुमा और लाइनफी जिन्स का इस्म और मुनादा मुजाफ और मफाइल खमसा। ये समरी थी जी, मेरा खालिबन एक मिनट में पूरी हो गई है। तो बाकी इंशाल्लाह ताला कुछ मनसूबात और हम पढ़ेंगे कल। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हज़म करने की तौफीक अता फरमाए जी। आखिरी दिन है, सुबहानकल्लाहुम्मा व बिहमदिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक।